स्टार्ट करें। यस बेटा स्टार्ट। हेलो गुड इवनिंग एवरीवन, आई एम योर होस्ट डॉक्टर प्रणीता पाटिल फ्रॉम मुंबई विरार। आई वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ इग्नाइटेड माइंड्स बाय पीएचएफ अंडर मेंटरशिप ऑफ अवर बिलवेड गुरुजी डॉक्टर लियाकत नामोले सर। फ्रेंड्स, एज यू ऑल नो, वी हैव स्टार्टेड दिस 100 लेक्चर वेबिनार सीरीज फ्रॉम 2nd जून एंड आई एम हैप्पी टू अनाउंस टुडे इज अवर 29th लेक्चर ऑफ द सीरीज गुरुजी के साथ गुरुवार। टुडे आई एम हैप्पी टू वेलकम वन ऑफ आवर मोस्ट सिंसियर ऑनेस्ट एंड इंटेलिजेंट मेंबर ऑफ पीएचएफ फैमिली डॉक्टर अख्तर कुरैशी सर। Sir has done his MD from Panchashil Homeopathic Medical College from Khamgaon. Earlier he used to practice on classical method, but since he came in contact with our Guruji Dr. Liyakar Namode sir, he started practicing solely on mind method since last 6 to 7 years, and now he has become a staunch follower of mind method. He has Lal Clinic in Akola and he specializes in skin, thyroid and obesity. So without wasting much time, let's welcome Dr. Akhtar Qureshi sir with huge round of applause. Thank you, Pranita madam. See, what I like about Dr. Akhtar is that he's my child, first. Second thing is, his case taking is totally informal. We'll just talk to the patient. अच्छा कैसे है क्या? मतलब many times I have seen him patient आते हैं उसके पास में inquiry करने के लिए, ठीक है ना, कि आपके पास में thyroid का दवाई है क्या, इसका उसका, और बोलता है ठीक है मैं देता हूँ, and then he gives medicine. That is the way his case taking is done. Okay, so I see myself in Akhtar in many many things that he does, that I see my image. Oh, I'm very happy. May God bless him. Akhtar Dani, the stage is yours. Thank you, sir. Thank you, Panita Madam. Warm wishes. Gratitude to Dr. Liyakar, sir, giving us the excellent platform, presenting the case. Thank you, sir. Now, let us start the cases. Please, madam. Hello? Yes, start the PPT. Today is our session 29. Now let's start the cases. Case first. My guru, Dr. Liyakar sir, in CTP 2017. Case description. First case. Male patient, 30 years, religious person, Maulvi, always ready to help others, came with complaint of darkening of the skin, itching, mouth ulcer, hair loss. The symptoms last for 10 years. He took number of medicine, but no relief. His relative advised to take homeopathy. So he came to me for the treatment. As you know, the entry of the patient. Patient stopped at the door and asked, please, may I come in? I said, Assalamu alaikum. Doctor, yes. Please, wa alaikum assalam. Doctor, yes, boliye. What complaint do you have? Patient is smiling. Sir, I have a complaint of mouth ulcer, itching, whole body and skin become dark in color, last for 10 years. Doctor, okay. What medicine are you taking now? Patient is smiling. No medicine. Why? Then patient, doctor, ये बीमारी आपसे अच्छी होंगी ना? मैंने काफी इलाज किया, कोई रिलीफ नहीं. 10 years से परेशान हूँ. जब भी कोई ट्रीटमेंट के लिए कहता है, मैं वहां से निकल जाता हूँ. अब बस मैं इससे निकलना चाहता हूँ. This is the version of the patient. Doctor, इसमें तकलीफ क्या होती? Patient, doctor, eruption में itching होती है,
ऐसा लगता है किसी ने अंगार लगा दिया। ओके डॉक्टर, बीमारी को लेकर दिमाग में क्या चलता है आपको? पेशेंट, डॉक्टर बच्चों को लेता हूं, डर लगता है कि मेरी वजह से उनको ना हो जाए, कोई देखा तो अच्छा नहीं लगता। ओके पोजिशन ऑफ स्लीप, स्लीप ऑन राइट साइड। पेशेंट से डेट, डॉक्टर मुझे खाने के बाद कुछ मीठा लगता है। ओके नेक्स्ट, पेशेंट, डॉक्टर मेरे पास बहुत से स्किन के पेशेंट हैं, मेरा अच्छा हुआ तो सबको लेकर आता हूं। ओके और कुछ कहना है आपको? डॉक्टर मुझे अच्छी दवा दो, इस बीमारी से निकालो, अल्लाह आपको अच्छा रखे। ओके डॉक्टर विल गिव यू मेडिसिन, दिस इज द केस, दिस इज सिंपल केस ऑफ लाइकेन प्लैनिस, फर्स्ट केस, प्लीज एनालिसिस एंड गिव यू वैल्यूएबल आउटपुट, लेट्स सी। हेलो हेलो, किसी को कुछ बोलना है केस के बारे में? सर ने केस नरेट कर दिया है। मैसेज डाला है किसी ने, हायोस। अनम्यूट करता है ना, ना? हेलो, आपको बोलना है तो हाथ ऊपर कीजिए प्लीज। हेलो, जिसको भी डिस्कशन में पार्टिसिपेट करना है हाथ ऊपर कीजिए। ओके हेलो, हाँ बोलिए सर। हाँ सर, पेशेंट होपफुल लग रहा है। अच्छा, ऑप्टिमिस्टिक जैसा होपफुल वो बोल रहा, मुझे मैं निकल सकता हूँ इस बीमारी से, सर बोल रहा। अच्छा, और उसको कैरियर डिजायर भी है, और लास्ट में वो बिजनेस की बात कर रहा, मैं आपके पास पेशेंट वगैरह भेज दूंगा ऐसा। अच्छा बराबर, और गवर्नमेंट है क्या नहीं वो तो नहीं समझ रहा। अच्छा, खाने के बाद खाने का मीठा लगता है ना, है क्या नहीं वो एग्जैक्ट नहीं कंफर्म हो रहा, पर फास्फोरस जैसे लग रहा है। फास्फोरस लग रहा है, ओके सर, ज्यादा तो नहीं पता। ठीक ठीक, लोकेश सर ना, मदन सर। हाँ मदन सर, ओके सर जी। हेलो हेलो, यस सर। यस सर, मुझे हायोसामस लगा। अच्छा क्यों ऐसा लगा सर? इसमें पहले क्यूरियस है ये सर ठीक हो जाएगा ना, फिर इसके अटेम्प्ट टू कि डॉक्टर साहब इससे मुझे निकालो, और दूसरा इंसाइटिंग अदर्स जो है सर कि यदि मेरा ठीक कर दिए तो मैं पेशेंट बहुत सारा लाऊंगा, इसलिए मुझे हायोसामस का फील आया। अच्छा डॉक्टर सचिन सर। हेलो, हाँ बोलिए सर जी।
ये मौली साहब मेरे को रिलीजियस लगे, और आने के पहले ही आपको ब्रिटेन थे, और अच्छा ये यस बीमारी के लेके बहुत परेशान है, और उसके लेके उसको अच्छा बुरा भी लगता है, अच्छा तो हाँ जलन होती है, तो मुझे सल्फर लगता है, सल्फर सल्फर लग अच्छा बहुत लोगों की मदद भी करते हैं, रिलीजियस बैकग्राउंड भी है, हाँ आपको ग्रीटिंग भी करते हैं, रेवरेंस भी दे रहे हैं। अच्छा ओके सर। हेलो लोकेश सर, ऐसे मैसेज में हाथ ऊपर मत कीजिए, वहां से आपका आप हाथ ऊपर कीजिए ताकि हम आपको अनम्यूट कर पाए। हेलो हाँ भाई हेलो। हाँ बोलिए सर। अच्छा हाँ सर, मुझे भी सल्फर लगा, पर्सिपिटेड फीलिंग है, फियर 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 ऑफ इन्फेक्शन, मेरे वजह अच्छा से दूसरे को हमने को, हाँ और अरेवरेंस भी है, रिलीजियस अफेक्शन, हम्म, और लास्ट में बिजनेस टक भी है। अच्छा सल्फर लगा ओके। और किसी को बोलना है? हेलो और कहना है किसी को? हेलो रेवरेंस क्यों ले रहे हैं सब? पूछो। हाँ पूछिए मैडम। यस प्लीज। रेवरेंस क्यों और वेनरेशन क्यों? रेवरेंस का पूरा रूब्रिक बताइए। रेवरेंस वेनरेशन है ना मैडम उसका। जिन्होंने रेवरेंस लिया है ना, वो रेवरेंस का पूरा रूब्रिक क्या है और कैसे लिया वो बताइए। नहीं अच्छा हाँ वो एनालिसिस बताता हूँ क्लास में मैं जो है ना। नहीं आपको नहीं बोल रही हूँ, जिन्होंने लिया अच्छा उनको पूछ रही हूँ। हाँ ओके मैम। पता है सबका। हेलो, कोई बात करना चाहते हैं तो प्लीज रेज योर हैंड। और एक केस है ना अख्तर, तो यू स्टार्ट योर एनालिसिस। सैनी सर कुछ बोलना चाहते हैं शायद। सर फास्फोरस लगा सर। अच्छा क्यों लगा सर फास्फोरस? सर लाइट डिजायर फॉर है डिलीजन फायर विजन ऑफ एंजाइटी चिल्ड्रन अबाउट हिज सर पोजीशन राइट साइड है, टॉकिंग ऑफ बिजनेस है, और एंजाइटी डार्क है। अच्छा ओके हम्म।
अक्टर बता दो तुम एनालिसिस लगता है मुझे ओके दिस इज द केस डिस्क्रिप्शन ऑफ द पेशेंट फर्स्ट केस बिफोर ट्रीटमेंट फोटो और कुछ कहना है किसी को लास्ट दिस इज द फर्स्ट केस लाइकनिंग टेनिस सिंपल केस ऑब्जर्वेशन माई ऑब्जर्वेशन एंट्री ऑफ द पेशेंट प्रेजेंटेशन बाय द पेशेंट पेशेंट सफरिंग लास्ट फॉर 10 years नेक्स्ट ओके फर्स्ट एनालिसिस ही स्टॉप एट द डोर एंड आस्क प्लीज मैं कमिंग एंड सेड अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर यस प्लीज वालेकुम सलाम हियर आई टुक वेनेरेशन रूब्रिक सेकंड जैसे एंट्री ऑफ पेशेंट कहते हैं डॉक्टर ये बीमारी आपसे अच्छी होंगी ना मैंने काफी इलाज किया कोई रिलीफ नहीं 10 साल से परेशान तो इधर मैंने रूब्रिक लिया माइंड क्यूरियस ट्रेनिंग ऑफ द फिजिशियन वॉन्ट टू नो कि बाबा ये आपसे हो पाएगा ना इसका काफी इलाज किया मैंने तो ट्रेनिंग ऑफ द फिजिशियन वॉन्ट टू नो दिस ये सेकेंड रूब्रिक लिया मैंने इसमें थर्ड नेक्स्ट जब भी कोई ट्रीटमेंट के लिए कहता मैं वहां से निकल जाता हूँ अब बस इससे निकलना चाहता हूँ डॉक्टर जैसे काफी दिन से पेशेंट परेशान है ना कोई भी ट्रीटमेंट के लिए कहता है कि भाई ये लेना है वो ट्रीटमेंट करना है तो पेशेंट वहां से निकल जाता है माइंड एस्केप अटेम्प्ट ये थर्ड रूब्रिक लिया मैंने इसमें अब पेशेंट कहता है कि डॉक्टर इसमें इसमें तकलीफ क्या होती है इरप्शन में ऐसे ऐसे लगता है किसने अंगार लगा दी डिल्यूजन फायर विजन हो ये रूब्रिक लिया मैंने इसके अंदर बीमारी को लेके दिमाग में क्या चलता है आपने पेशेंट कहता है कि बच्चों को लेता हूँ डर लगता है कि मेरी वजह से उनको ना हो जाए ये बीमारी ना फैल जाए वगैरह कोई देखा तो अच्छा नहीं लगता था इसमें मैं एक रूब्रिक लिया फियर डिसीज ऑफ इम्पेंडिंग कंटीजियस एपिडेमिक डिसीज ऑफ देखने में अच्छा भी लगता है एलिमेंट फ्रॉम एम्बेरसमेंट भी ले सकते इसमें यहाँ रूब्रिक लिया माइंड फियर चीजें स्लीप पोजिशन राइट साइड डॉक्टर मुझे खाने के बाद मीठा लगता है ये जनरल सिम्टम है स्वीट डिजायर मेरे पास बहुत से स्किन के पेशेंट हैं मेरा अच्छा हुआ तो मैं सबको लेकर आता हूँ यहाँ पेशेंट बिजनेस दे रहा हूँ मुझे ठीक करो मैं पेशेंट लेके आता हूँ टॉकिंग बिजनेस डॉक्टर मुझे अच्छी दवा दो इस बीमारी से निकालो ये तकलीफ से निकालो अल्लाह आपको अच्छा रखे कैरी डिजायर टू बी कैरी ये लास्ट रूब्रिक लिया मैंने देन माय एनालिसिस माइंड वेनरेशन माइंड क्यूरियस ट्रेनिंग ऑफ द फिजिशियन वांट टू नो द माइंड एस्केप अटेम्प्ट टू डिल्यूजन फायर विजन ऑफ फियर डिसीज ऑफ एम्पेंडिंग
contagious epidemic disease of sleep position right side, mind talking business of carry desire to be carried, general food drink sweet desire. Next. Repetition. The remedies came sulfur. After treatment, patient is suffering from last 10 years. I used to prescribe sulfur 0/1 BID for 15 days. Orgamelis, aphorism 246. इसमें ज्यादा बार बार आप रिपीटेशन कर सकते हैं. इसके लिए रिपीटेशन किए, ठीक है. दिस इज द फर्स्ट केस, सिंपल केस ऑफ लाइटिंग प्लेनस. विद इन अ 4 to 6 मंथ बिफोर आफ्टर फोटो लाइटिंग प्लेनस. किसी को कुछ डाउट है तो प्लीज रेज योर हैंड. सर रिपीटेशंस कैसे करें? रिपीटेशन ट्वाइस अ डे. फिफ्टीन डेज, फिर बाद में 15 डेज गैप सर SL, फिर बाद में सल्फर 0/1 0/3 ऐसा. क्या डिफरेंस होता है? यस प्लीज. इनसाइटिंग अदर्स और बिजनेस टॉक में डिफरेंस कैसे करना है उसको? बिजनेस टॉक में कैसा, मेरे पास काफी पेशेंट है, आज मुझे अच्छा करेंगे, ओके आप अच्छे दवा देंगे तो मैं वो आपको बिजनेस दूंगा, आपको नंबर ऑफ पेशेंट दूंगा. तो वो इनसाइटिंग से कैसे डिफरेंस करें? इनसाइटिंग में भी वही बोलता है ना पेशेंट कि आप दवा ठीक करोगे तो बहुत सारे ऐसे ही पेशेंट आते हैं. चने के झाड़ पर चलाना इनसाइटिंग अदर्स, ऐसा मुझे अच्छी दवा दे डॉक्टर. मेरे भाई ने कहा कि आप मुझे बहुत अच्छी दवा देते ये चीजें. तो ये पेशेंट भी वही बोल रहा था ना, ऐसे ही बोल रहा था ना, आप ये ठीक करोगे तो बहुत सारे पेशेंट है ऐसे ही. यहाँ बिजनेस दे रहे हैं सर. अच्छा, ये चीज उसमें ये कहता बस मुझे आप अच्छी दवा दीजिए, अगर वो चीजें आप बहुत अच्छी दवा मस्कर लगाना चने की झाड़ पे चलाना, उसको इनसाइटिंग अदर्स कहेंगे. और टॉकिंग बिजनेस में मेरे पास भी काफी पेशेंट है, मुझे ठीक होगा तो आपके पास भी ज्यादा पेशेंट आएंगे, वो बिजनेस दे रहा सर. ये मेरा अंडरस्टैंडिंग है. Yes. Yes. Any question? एक और कैसे होगा? हेलो. हाँ हेलो सर, डेल्यूजन फायर विजन वही रूबुक पर थोड़ा लाइट दीजिए. डेल्यूजन फायर विजन आपको जो बर्निंग हो रहा है इसलिए डेल्यूजन फायर विजन लिया हुआ है. उससे ऐसा लग रहा है ना सर किसने आग लगा दी, आग लगी भी नहीं लेकिन उसको ऐसा डिल्यूजन लग रहा है किसी ने आग लगा दी होगा. ठीक है जी, डिल्यूजन फायर विजन सर है ना. यस सर. ओके सर, गुड इवनिंग सर. हाँ गुड इवनिंग, बोलिए सर. इसमें बीच में पेशेंट ने बोला कि आप मुझे ठीक कीजिए अल्लाह आपको खुश रखेगा. हाँ हाँ, तो सर ये बार्गेनिंग नहीं सोच सकते? बार्गेनिंग में बार्गेनिंग एग्जाम्पल लिखे भाई, फॉर एग्जाम्पल मेडिसिन हो रही 500 की, ठीक है ना, आप 300 में दीजिए, ये बार्गेनिंग होंगे ना सर. जैसे बार्गेनिंग का टोन, जैसे जनरली जो बेगर भीख मांगता तो कहता है कि सर मुझे 10 रुपए दीजिए भगवान आपको खुश रखेगा, सर ये टोन बार्गेनिंग जैसी नहीं हो सकती कि वो ठीक होने के लिए भीख मांग रही है हमसे और बाद की जो टोन है उसकी वो बेगर जैसी है कि भीख भगवान आपको खुश रखेगा? हाँ टोन पे डिपेंड है सर इस पे, लेकिन वो लास्ट में इतने दिन से परेशान थे मुझे इस चीज से निकाल दो. बार्गेनिंग नहीं बेगिंग होता है ना जैसे आप. हां सॉरी, हां बेगिंग, सॉरी बार्गेनिंग, हां बेगिंग, बेगिंग सॉरी. हां अल्लाह के नाम पर दे देना.
हाँ सर, बेगिंग सोच सकते हैं उसको, इसका जो टोन था मांगने का, हाँ वो टोन पर डिपेंड है सर। मैंने इसमें ये लिया कि अभी मुझे तकलीफ से निकाल दीजिए, ऊपर वाला अच्छा रखेंगे आपको, ऐसा कैरी डिसाइड टू बी कैरी लिया मैंने इसमें। बेगिंग का नहीं, बेगिंग में कैसा एक भीख मांगते ऐसा मुझे फील नहीं आया सर उसमें, इसलिए मैंने वो नहीं लिया सर। कैरी डिजायर टू भी कैरी लिया इसमें, मुझे चीज से निकालो, ऊपर वाला आपको अच्छा रखेंगे। हेलो हाँ सर, नेक्स्ट केस पे जाते हैं। हाँ नेक्स्ट केस, सेकंड केस ऑफ लैक इन प्लेनेस, इंटरेस्टिंग केस। मेल पेशेंट 32 एज पॉलिटिशियन, केम विद कंप्लेंट ऑफ डार्कनिंग ऑफ स्किन, इचिंग, माउथ अल्सर, बोथ फूट रीजन, लॉस ऑफ अपेटाइट सिम्टम, लास्ट फॉर 1 ईयर्स। ही टुक नंबर ऑफ मेडिसिन बट नो रिलीफ, हिज फ्रेंड एडवाइज टू टेक होम्योपैथी, सो हिज केम टू मी फॉर द ट्रीटमेंट। नेक्स्ट, इंट्रो ऑफ द पेशेंट, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम सलाम पेशेंट। डॉक्टर मैं पॉलिटिशियन हूँ, मेरा नाम मिस्टर खान, आपने मुझे पहचाना। डॉक्टर मैं एक्स वाई जेड फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मेरे पास 100 लोग काम करते हैं, 100 एकड़ जमीन है। डॉक्टर हाँ बोलिए, कैसे आप पेशेंट। डॉक्टर मुझे ना लेग में अल्सर है और बहुत इचिंग होती है, स्किन दिन पर दिन ब्लैक होती जा रही है, ये सब 1 साल से है। डॉक्टर इसलिए इसके लिए कोई आपने मेडिसिन लिया है। हाँ डॉक्टर सब ट्राई किया है, होम्योपैथिक, एलोपैथी, यूनानी, आयुर्वेदिक, बट कोई रिलीफ नहीं है। स्किन स्पेशलिस्ट को भी बताया लेकिन रिलीफ नहीं है। डॉक्टर इससे परेशानी क्या होती है। स्माइलिंग, सर दिखने में अच्छा नहीं लगता। डॉक्टर तकलीफ के समय मिजाज में क्या चेंज आता है, थोड़ी सी बात पर चिड़चिड़ होती है। डॉक्टर नेक्स्ट, ओके स्लिम पोजीशन राइट साइड, और कुछ कहना है आपको। हाँ डॉक्टर मुझे इस तकलीफ से निकालो, मुझे अच्छी दवा दो। ओके विल गिव मेडिसिन, डोंट वरी, दिस इज द केस। सेकेंड केस ऑफ लैक इन प्लेनेस, सिंपल केस। हेलो गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग, हाँ बोलिए। इस केस में जो जैसे वो पेशेंट ने एंट्री की उससे वेंटिंग का फील आया सर। अच्छा सेकंड, आप हाँ, मुझे पहचानते हो क्या, मैं इस फैमिली से बिलीव मतलब हूँ, तो ये इगोटिज्म लगा सर। अच्छा, और एलिमेंट फ्रॉम एम्बरेसमेंट है, इरिटेबिलिटी, पेन ड्यूरिंग एंड स्लिप पोजीशन राइट साइड में, एंड कैरी बार्गेनिंग में भी है। बार्गेनिंग क्यों लगा, बार्गेनिंग स्टॉक आल्सो। अच्छा हेलो, हाँ बोलिए सर। सल्फर क्यों लगा सल्फर सर, वेनरेशन है, पंपस इंपॉर्टेंट है, डेलिजन वेल्थ है, डेलिजन थिन, ही इज गेटिंग काला पड़ता जा रहा है दिन ब दिन, डेलिजन ब्लैक सीज, एलिमेंट फ्रॉम एम्बरेसमेंट और इरिटेबिलिटी हिट ड्यूरिंग स्लिप पोजीशन राइट साइड। अच्छा ओके, और हेलो हाँ बोलिए। हाँ गुड इवनिंग सर,
मुझे एक इसमें इतना समझ में आया कि पेशेंट ने आके बराबरी वेरिएशन लगा और उसका वेट बता रहा आके बराबरी, तो एक प्रिंस का फील आया यहाँ पे। अच्छा। और बाकी हाँ तो एक विरेट्रम एल्बम का फील आया। विरेट्रम ओके, जैसे पेशेंट अपने पास आता है एंट्री के लिए। ओके बताऊंगा एनालिसिस में। ठीक है बोलिए आगे। और फॉस्फोरस, अच्छा हेलो हाँ बोलिए। हाँ सर, हाँ सल्फर ही लग रहा है, एम्ब्रेसमेंट है, बोस्टर है, डिलीजन वेल तो अच्छा एक पोजीशन राइट सर। हाँ सल्फर ओके। फॉस्फोरस क्यों लगा? फॉस्फोरस हेलो डॉक्टर निकिता, आप कुछ बोलना चाहते थे? और किसी को कुछ बोलना है? रेज योर हैंड डॉक्टर निकिता राणा, मैंने आपको अनम्यूट किया था। हेलो हाँ बोलिए जी सर। सल्फर लग रहा है, सल्फर अच्छा, बॉयस्टर है, एलिमेंट मोर एम्ब्रेसमेंट है, कैरी डिजायर है, डेल्यूजन ब्लैक सीज, इरिटेबिलिटी ट्राइफल फ्रॉम वेनरेक्शन है और बॉयस्टर है। अच्छा ओके। हेलो हेलो, और किसी को कुछ शेयर करना है या फिर हम लोग एनालिसिस पे जाएं? हेलो हाँ बोलिए। हाँ सर, मेडिसिन तो नहीं समझा पर रूब्रिक जो है एक वेल्थ इमेजिनेशन डेल्यूजन वेल्थ इमेजिनेशन। अच्छा अडल्टेरस है पेशेंट। हाँ। तो यूनानी वगैरह। हाँ। मेडिसिन ले रहा। अच्छा एम्बेरसमेंट फीलिंग। हाँ। कैरेट डिजायर लास्ट में, इतनी रूब्रिक समझ में। अच्छा ओके ठीक है, और कुछ कहना है किसी को? हेलो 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 यस सर बोलिए सर। टोन कैसा था पेशेंट का?
हेलो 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 हाँ बोलिए सर, टोन कैसा था? वैसे नाइसली बोला होता तो ब्राइटर भी हो सकता है। अच्छा, हाँ। पोलाइटली बोला तो सल्फर ला, पोलाइट सल्फर। अच्छा सचिन सर को बोलना है क्या? वही क्वेश्चन था अभी जो सर ने पूछा ना, वही क्वेश्चन था, उसका टोन ही पूछना था। अच्छा। आपको फील क्लिनिक में कैसे फील आया? वो खुद को बहुत बड़ा आपको नीचे ऐसा कुछ दिखा रहता है बाद में, या ऐसे अपने अपने बड़ा और सबको सबको भी बड़ा ऐसा सल्फर जैसा लग रहा था। सल्फर, ओके। और कुछ कहना है सर? और किसे कहना होगा ताकि हम एनालिसिस देखते होगा? हेलो आई थिंक हम आगे जाते हैं एनालिसिस। ओके सेकंड केस ऑफ लाइकेन प्लैनिस, डिस्क्रिप्शन ऑफ द पेशेंट बिफोर ट्रीटमेंट, फोटो बोथ फुट रीजन पर इचिंग, डार्क स्किन। मेरा एनालिसिस जो है, डॉक्टर मैं पॉलिटिशियन हूँ, मेरा नाम खान, मिस्टर खान, आपने मुझे पहचाना। पेशेंट जब एंट्री करता अपने पास आने से पहले वो कंप्लेंट बताता, ना कि वो अपने बारे में डिंकारी मारना कि मैं हूँ, मैं ये फैमिली से बिलोंग करता, मेरे पास ये है वो है। तो ये रूब्रिक लिया मैंने इसके, माइंड बोस्टर, माइंड इगोटिज्म। सेकेंड डॉक्टर मुझे ना द टोन जो है ना, ये टोन का जो क्वेश्चन था वगैरह, ठीक है, ये मुझे ना ये जो ना जो खींचा उसने वर्डिंग में, उसके लिए मैंने रूब्रिक माइंड लैमेंटिंग लिया। लेग में अल्सर है और बहुत इचिंग होती है, स्किन पे डार्क होती है, दिस इज द सिम्टम्स। इसके लिए कोई मेडिसिन लिया आपने? हाँ डॉक्टर, सब ट्राई किया, होम मेडिसिन, घरकृति फॉर्मूले, एलोपैथी, यूनानी, स्किन स्पेशलिस्ट को बताया, कोई रिलीफ नहीं है। तो ये सब क्या किया इसने, मिक्सचर किया सब चीज़ों को। ये रूब्रिक मैंने एडल्टरस लिया, माइंड एडल्टरस। नेक्स्ट, इससे क्या परेशानी है तुम्हें? स्माइलिंग, दिखने में अच्छा नहीं लगता डॉक्टर, एलिमेंट फ्रॉम एम्बेरसमेंट है ना, सिंपल। तकलीफ के समय मिजाज में क्या चेंज आता है? थोड़ी सी बात पर चिड़चिड़ होती है। इरिटेबिलिटी ट्रिपल फ्रॉम सिंपल रूब्रिक, स्लीप पोजीशन राइट साइड, और कुछ कहना है? हाँ डॉक्टर, मुझे इस तकलीफ से निकालो, मुझे अच्छी दवा दो, तकलीफ से निकालिए मुझे, कैरी डिजायर टू बी कैरीड। माय एनालिसिस, पोस्टर, इगोटिज्म, माइंड लैमेंटिंग, माइंड एडल्टरस, माइंड इरिटेबिलिटी ट्रिपल फ्रॉम स्लीप पोजिशन राइट साइड, कैरी डिजायर टू बी कैरीड, सिंपल रूब्रिक्स एंड एफर्टाइजेशन, लाइकोपोडियम आफ्टर ट्रीटमेंट, सिम्टम स्टार्टेड फ्रॉम लास्ट वन ईयर से, ओके, एंड आई एस टू प्रिस्क्राइब लाइकोपोडियम 201 डोज SL for 15 days, then बाद में उसको 1 month के बाद लाइको 0/1 रिपीटेशन फॉर 15 डेज। दिस इज द केस, थैंकिंग यू, थैंक ऑल ऑफ यू फॉर लिसनिंग मी, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू PHF टीम। हेलो, किसी को कुछ डाउट है, कुछ पूछना है?
प्लीज रेज योर हैंड अगर किसी को कुछ पूछना है, डाउट है। हेलो सर। हाँ बोलिए सर, इस केस में आपने एडल्टरस कैसे लिया सर? एडल्टरस पेशेंट जो है, मैं सब मेडिसिन ट्राई किया, होम मेडिसिन, यूनानी, आयुर्वेदिक, एलोपैथी, ये क्या क्या था ना, सब मेडिसिन का मिक्सचर करा ना। नहीं पर ऐसा तो नहीं बोला कि उसने सारी दवाइयाँ एक साथ में ली, अगर वो या एक साइड से एलोपैथी भी ले रहा है और एक साइड से होम्योपैथी भी ले रहा है, यूनानी भी ले रहा है, तब हम एडल्टरस लेंगे ना सर। हो सकता है उसे पहले एलोपैथी ट्राई की होंगी, फिर बाद में यूनानी, फिर होम्योपैथी, फिर भी एडल्टरस लेंगे। हाँ एडल्टरस लेंगे, वो मिक्सचर लिया ना पेशेंट ने। एक्चुअली कैसा है ना, पेशेंट अपने से मेडिसिन लेता, लेकिन ये पेशेंट खुद ने बताया था कि अपन सिर्फ टोटल प्योर होम की दवा ले, साथ साथ में उसके घर के नुस्खे भी चालू रहते ना, ये अप्लाई करना, घी लगाना उस पर वगैरह, ऐसा है ना। तो मैंने एडल्ट्रस रूब्रिक लिया, मिक्सचर ऑफ मेडिसिन। हेलो मैं बोलूंगा, गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग सर, ये एक क्वेश्चन तो मेरा भी यही था, एडल्ट्रस जो लिया हुआ है ये एक के बाद एक अगर वो लेता है तो भी एडल्ट्रस लेंगे क्या, जैसे आपने लिया है? मतलब हम लोग अभी तक समझते थे कि अगर दो मेडिसिन एक साथ में लेता है, आयुर्वेद और होम्योपैथी, तो वो एडल्ट्रस में आएगा। उसके लिए पूछे ना हमने कि आपके लिए इसके लिए क्या क्या ट्राई किया आपने, तो मैंने ये भी ट्राई करा, वो भी ट्राई किया। सर वो अगर एक के बाद एक मेडिसिन लेता है तो भी वो एडल्ट्रस में आएगा? अगर वो दो मेडिसिन साथ में नहीं ले रहा है, दो पेथी एक साथ में नहीं ले रहा है, होम्योपैथी और आयुर्वेदी दो पेथी एक साथ में नहीं ले रहा है वो, मेरी आवाज आ रही है सर क्या? हाँ जी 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 सर। तो सर हम लोग अभी तक समझते थे कि एडल्ट्रस मतलब होम्योपैथी भी ले रहा है और आयुर्वेद भी ले रहा है, तो एडल्ट्रस लेंगे। कैसा होम्योपैथी के साथ पेशेंट क्या करते, घर के जो मेडिसिन देती है वगैरह वो भी अप्लाई करता, ये नहीं कहता ना पेशेंट का भी कुछ। इसके लिए आपने क्या क्या लिया तो पूछे कि बाप पहले आपने ये सब मेडिसिन लिया वगैरह, तो वो बेसिस पे मैंने लिया उसका एडल्ट्रस। यस सर ठीक है सर। और सर ये जो घर के भी मेडिसिन उसके साथ में ले रहा है, वो होम्योपैथी के साथ में घर के भी मेडिसिन कुछ ले रहा है, घर के मेडिसिन चालू है ना ये चीजें, तो वो उसमें एडल्ट्रस लिया घर के जो फॉर्म है। ठीक है सर, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर, फिर ठीक है सर। और सर ये जो बोस्टर ईगो जो है ना आपने लिया था ना पहले केस के स्टार्टिंग में, तो सर बोस्टर और ईगो जो दोनों लिया, उनने जो बोला कि मैं एक नेता हूँ और मेरे पास 100 एकड़ का लैंड है, तो सर वो बोस्टर और ईगो दोनों कैसे मिला सर उसमें? बोस्टर वाला फील तो आ रहा है सर। हाँ अपने आप को भारी बता रहा ना, मैं भारी हो गया। बोस्टर में कैसे अपनी कुछ खुद की डंकी मारा ना, मैं भारी हो गया, उसके टोन में मालूम पड़ेगा। जैसे पेशेंट आते से वो अपनी कंप्लेंट बताता कि मुझे ये तकलीफ है, इसके लिए कुछ दवा, ये तो आते से अपने बारे में बड़ा ही करो ना। जी सर बोस्टर तो समझ में आया, उसने बोस्टर में टंकी मारना ना, मेरे पास इतने है ये है ऐसा। सर वेल्थ भी नहीं लिया। जी सर बोस्टर तो समझ में आया, पर ईगो और उसके साथ में कैसे सर डिफरेंस हुआ बोस्टर और ईगो का? मुझे जानते हो क्या ऐसे पूछा ना पेशेंट ने? हाँ हाँ मुझे जानते होगा, मैं भारी होगा जी जी, उसमें ईगो लिया है जी, ईगोटिज्म जी। ठीक है सर, ठीक है सर, थैंक यू सर। देखो ईगो बोलता मैं कुछ तभी, और बोस्टर बोले तो ईगो के अंदर वो बताता नहीं हूँ मैं कुछ तभी, समझा थोड़ा सा बताए, और बोस्टर के अंदर वो पॉइंट्स देगा कि आई एम दिस यू नो, मेरा भाई एमएलए है, मेरा ये है, मेरा एमपी है, समझ गए, मेरा दोस्त बड़ा ऑफिसर है, समझे? तो पोस्टर में आप लोग सहारा लेते हो एक्सटर्नल चीजों का, ईगो तुम्हारे अंदर होता है कि आई एम समथिंग। ओके यस हेलो हेलो। हाँ बोलिए सर, वेल्थ क्यों नहीं लिया इसमें? यस प्लीज सर, वेल्थ वेल्थ ना
मैं बोल रहा है ना 100 एकड़ जमीन है। हाँ ये तो अपने बारे में बता रहा ना, डंके मार रहा ना कि मेरे पास ये ऐसा है। नहीं तो सर जब कोई व्यक्ति सो करता है तो वो सो ही तो कर रहा है, तो ये वेल्थ वेल्थ क्यों नहीं लिया, मैं ये जानना चाह रहा हूँ। ये ज्यादातर बोस्टर ही रहता है ना, वो ज्यादा बड़ा चढ़ा के ज्यादा बातें बता रहा है ना अपने बारे में। अभी जैसे सर ने बोला ना बोस्टर मतलब बहुत ज्यादा वो कोशिश रहती है कि वो जो है उससे भी और ज्यादा दिखाने की कोशिश रहती है। वेल्थ जो है वो आगे आके दिखाता कि जैसे आईफोन है, मोबाइल है या फिर गोल्ड ज्वेलरी वगैरह है, वो ज्यादातर दिखाने की कोशिश रहती है ना कि कितना वेल्थ है अपने पास। फिर सर पेशेंट ने ये भी कहा था ना कि ये दिन ब दिन काला होता जा रहा है, तो फिर हमने जैसे लेते ना डिलीजन थिन बॉडी इज गेटिंग, वो वाला एस्पेक्ट क्यों नहीं होगा सर? थिन हमेशा थिक के साथ कंपैरिजन में आता है। अगर पहले थिक था मतलब पहले बहुत ज्यादा, जैसे बाल के लिए हम लोग बोलते हैं पहले बहुत घना था और अभी पतला होता जा रहा है, तो वहां पे थिक और थिन का जहां पर भी पेशेंट ये कंपैरिजन बताता है कि पहले ऐसा था और अब ऐसा हो रहा है, थिन इज गेटिंग मतलब वो प्रोसेस अभी चालू है, तो वहां पे हम लोग थिन गेटिंग लेते हैं। नहीं मैम यहाँ पर ये ब्लैक तो मतलब डिसकलरेशन हुआ ना पूरा, इसमें थिक और थिन का कहाँ है कंपैरिजन? नहीं वो कहना ना दिन ब दिन काला होता जा रहा है, मतलब एक कंटिन्यू प्रोसेस चालू है। हाँ प्रोसेस तो चालू है लेकिन थिनिंग का प्रोसेस नहीं ना चालू यहाँ पे, यहाँ पे डिसकलरेशन हो रहा है उसकी वजह से उसको एम्बेरेसमेंट हो रही है। सर एम्बेरेसमेंट ये सिंथेसिस में नहीं है, कंप्लीट रैपिड में है क्या, ग्लाइकोपोडियमस में? हाँ कंप्लीट में है, मर्फी में। अच्छा अच्छा सिंथेटिक में सिंथेसिस यूज करता हूँ उसमें मैं दोनों ग्लाइकोपोडियम नहीं मिल रहा है एम्बेरेसमेंट, मर्फी में है मर्फी। अच्छा हेलो हेलो हाँ बोलिए। हाँ हाँ सर मुझे भी ये पूछना था कि ये केस में वेल ठीक रही है और लाइको तो मोस्टली उसके पावर के बारे में ज्यादा बोलता है, तो पॉलिटिशियन बोल तो लाइको दिमाग में है लेकिन आगे वो वेल्थ भी बहुत बता रहा है, तो डिलीजन वेल्थ क्यों नहीं लिया था ये पूछना था। तुम्हें से बोस्टर है क्या? बोस्टर ज्यादा उसका एक्सप्लेन करना, जैसा पेशेंट के टोन में रहता ना अगर, ये तो अपन ने बनाया पीपीटी टाइप अगर, जो पेशेंट का जो प्रेजेंटेशन था टोन का अगर उस पर से मैं लिया उसका बोस्टर अगर। जी थैंक यू मोस्ट वेलकम। और किसी को कुछ पूछना है? वही तो ईगो है ना। डॉक्टर मेघा को कुछ बोलना है शायद। हेलो अनम्यूट करना थे प्लीज। इगोटिज्म एंड बोस्टर अभी बताया ना सर ने बताया ना,
बोस्टर मतलब बाहर, जैसे सर ने अभी, लियाकत सर ने अभी अभी बताया ना, बोस्टर मतलब जो बाहर दिखाते हैं, बड़ा चढ़ा के दिखाते हैं, और ईगो जो पर्सन के अंदर होता है कि मैं कुछ तो हूँ। उन्होंने आके बोला ना कि मुझे जानते हो क्या, मतलब मैं कुछ हो तुम मुझे जानते हो क्या, तो दैट इज ईगो। और ये बोस्टर मतलब वो सारी बड़ा चढ़ा के बातें, जो मैं MLA हूँ, ये हूँ, फलाना हूँ, ठिकाना हूँ, ये सब चीजें एक्स्ट्रा जो बताते हैं ना, बोस्टिंग करते हैं, अपने आप को बोस्ट करते हैं, बड़ा चढ़ा के जो बातें करते हैं, उसको बोस्टर लिया है। हेलो सर। हाँ बोलिए सर। अगर ईगो में किसी ने जैसे ये बोल रहा ना कि आप मुझे जानते हो क्या, सर अगर टोन उसका हल्का रहा कि सर आप मुझे जानते हैं क्या, तो सर तो भी आएगा क्या ईगो में? ईगो वाला बंदा हल्के टोन में बात करेगा क्या पहले? हाँ सही। यस मैम। जिसका ईगो है वो दिखता ही है। यस मैम। थैंक यू। और किसी को कुछ? डॉक्टर मुकेश। हेलो। हेलो। हाँ हाँ सर, पहले 200 दिया और हाँ, बाद में 0/1 पे शिफ्ट किया, ऐसे क्यों किया सर? 200 कैसा सर? LM potency अपन रिपीट कर सकते होगा ये चीज़ें। ओके, रिपीटेशन करना था इसलिए 200 हाँ, से LM potency। हाँ 200 से LM potency शिफ्ट किया मैं। ओके थैंक यू सर। मोस्ट वेलकम। हेलो पूछ रहे 30 दे सकते हैं क्या? दे सकते हैं। लेकिन ऑटोमेटिसिस है ना, ऑटोमेटिसिस में थोड़ा हायर पोटेंसी जाना पड़ता। और किसी को कुछ पूछना है? अदरवाइज वी कैन कंक्लूड। ओके। हेलो हेलो। हाँ बोलिए सर। वो रेफरेंस फॉर 2000 जो रूब्रिक है ना, वो क्लिनिक में हमको कैसे दिखेगा? जैसा रिसेप्शनिस्ट में पेशेंट वगैरह बैठता होगा ना। पेशेंट का जो उसका गेस्चर रहता, प्रेजेंटेशन वगैरह, उससे अपने पता चलता। पेनरेशन कैसा, अपन जो रिलीजियस स्पॉट पे जाते हैं, आते से आदाब नमस्ते करते होगा, ये वेनेशन है। रेवेंज डोर्स अराउंड, अपने साथ में जो कलीग भी खड़े थे उनको भी वो विश करेंगे वगैरह इस तरह। उसके बॉडी का जो प्रेजेंटेशन रहेगा वो ये रेवेंज डोर्स अराउंड ही ये ले सकते हैं। और वेनेशन में डायरेक्ट वगैरह आपको आके सलाम नमस्ते इस तरह रहेंगे। रिस्पेक्ट देना होगा। Reverence for those around him, तो मतलब जो भी उसके आजू बाजू में जो भी है, अराउंड जो भी है, अगर क्लिनिक में आते हैं तो रिसेप्शनिस्ट है, डॉक्टर है, डॉक्टर के साथ में अगर कोई है, पेशेंट भी है, दूसरे पेशेंट्स भी है, उनको भी रेवरेंस, तो वो सबके लिए रहेगा। अराउंड जो भी है, जितने भी लोग है, उन सबके लिए उसके मन में रिस्पेक्ट है और वो शो करेगा रिस्पेक्ट। और वेनरेशन है कि सिर्फ डॉक्टर को, एक उनकी पोजीशन को रिस्पेक्ट देना होता है, सो दैट इज वेनरेशन। आई थिंक वी कैन कंक्लूड नाउ। यस यस। थैंक यू मैडम। हेलो।
Thank you, Akhtar sir, for a wonderful session on lichen planus with beautiful result. It was really a wonderful session. And thank you so much, our Guruji, Dr. Liaqat Namole sir, for initiating this wonderful series for us and giving us your valuable time on every Thursday. Thank you so much. Thank you, my team, PHF, for always supporting and enthusiastic efforts. Thank you so much. Thank you, all of you. Thank you, Akhtar. Thank you, madam. Thank you, sir. Thank you, everyone, for joining. Bye-bye. Take care. Thank you, sir.